إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد رسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مالك يوم الدين تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ ہم مسلمانوں کے بنیادی عقائد میں ایک عقیدہ ہے کہ ایک دن یہ دنیا ختم ہو جائے گی اور قیامت قائم ہوگی۔ قیامت کے قائم ہونے کا اگر کوئی شخص انکار کر دے تو وہ مسلمان نہیں رہتا۔ اس لیے یہ بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ ہے اور آج دنیا بھی اور سائنس کے لوگ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ ایک نہ ایک دن یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ اسلام نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جب دنیا ختم ہوگی اور قیامت قائم ہوگی تو اللہ رب العالمین کے سامنے ہر ایک کو حاضر ہونا ہے اور اپنے اعمال کا حساب و کتاب دینا ہے۔ قرآن کریم کا ہم مطالعہ کریں تو بڑی کثرت کے ساتھ اللہ رب العالمین نے قیامت کا ذکر کیا ہے اور مختلف انداز میں کیا ہے، مختلف ناموں سے کیا ہے۔ مشرکین مکہ قیامت کا انکار کرتے تھے، اور بھی کئی ایسی چیزیں تھیں جن کو وہ تسلیم نہیں کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے کثرت کے ساتھ قیامت کا ذکر کیا، حساب و کتاب کا ذکر کیا اور اسے بدلے کا دن قرار دیا۔ قرآن کریم میں سورہ قیامہ کے نام سے بھی مستقل ایک سورت ہے جس میں اللہ رب العالمین نے قسم کھا کر اس کو بیان کیا ہے۔ اسی طرح مختلف جگہوں پر اللہ رب العالمین نے قیامت کا ذکر کیا ہے، فرمایا ھذا ما توعدون لیوم الحساب، قیامت کے دن کو یوم الحساب کا نام اس آیت میں دیا ہے۔ یہ ہے وہ دن جس کا وعدہ تم سے کیا گیا تھا اور یہ حساب و کتاب کا دن ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَهُمْ يُسْأَلُونَ، یعنی اس دن تم سب سے پوچھا جائے گا۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، پھر اس دن ہم تم سے ضرور بالضرور نعمتوں کے بارے میں سوال کریں گے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا اِذَا وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ لیس لوقعتها کاذبا خافضۃ الرافعۃ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فکانت ہباء منبثا،
ये सूरत अल वाकिया की इब्तदाई आयात हैं। इनमें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़यामत के कायम होने का जिक्र फरमाया है। फरमाया जब क़यामत कायम हो जाएगी, जिसके वाक़े होने में कोई गलती नहीं है, कोई झूठ नहीं है, और वो पस्त करने वाली और बुलंद करने वाली है, यानी कुछ लोग पस्ती की तरफ जाएंगे, कुछ लोग बुलंदी की तरफ जाएंगे। और जब क़यामत कायम होगी, फरमाया जबकि ज़मीन जलजले के साथ हिला दी जाएगी, पहाड़ बिल्कुल रेजा रेजा कर दिए जाएंगे, फिर वो मिसल परागंदा गुबार के हो जाएंगे। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने क़यामत का जिक्र सूरतुल वाक़िया के इब्तदा में किया, उसके बाद फिर आगे भी अच्छे और बुरे लोगों का जिक्र है। इसी तरह अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया, या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम इन ज़लज़लतस सा'ति शय्उन अज़ीम यौम तरौनहा तज़हलु कुल्लु मुर्ज़िअतिन अम्मा अर्ज़अत वतज़ऊ कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा وَدَرَ النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ। اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، بلا شبہ قیامت کا زلزلہ بہت ہی عظیم ہے، جس دن تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے ہوئے بچے کو بھول جائے گی، اتنا خطرناک دن ہوگا، और तमाम हमल वालियों के हमल गिरा दिए जाएंगे, और तुम देखोगे कि लोग मदहोश दिखाई देंगे, हालांकि वो मदहोश नहीं होंगे। वलाकिन अज़ाब अल्लाह शदीद, और अल्लाह ताला का अज़ाब बहुत शदीद है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और जगह फरमाया, अयहसबुल इंसानु अल्लन नजमा अज़ामा बला क़ादिरीन अला अन नुसव्विया बनाना बल युरीदुल इंसानु लियफ़जुर अमामा यसअलु अय्यान यौमुल क़ियामा फ़इज़ा बरिक़ल बसर व ख़सफ़ल क़मर व जुमिया शम्सु वल क़मर यक़ूलुल इंसानु यौमइज़िन अय्नल मफ़र कल्ला ला बसर इला रब्बिका यौमइज़िन मुस्तक़र युनब्बा इंसानु बिमा कद्दम व अख्खर। फरमाया मैं कसम खाता हूँ क़यामत के दिन की, और कसम खाता हूँ उस नफ्स की जो मलामत करने वाला है। क्या इंसान ये ख्याल करता है कि हम उसकी हड्डियाँ जमा नहीं कर पाएंगे? आदमी सोचता है मर जाएंगे, खप जाएंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे, आग में जला दिए जाएंगे, सब खत्म हो जाएगा। अल्लाह फरमाता है क्या इंसान ये सोचता है कि हम उसकी हड्डियाँ जमा नहीं कर पाएंगे? हाँ ज़रूर करेंगे, हम तो कादिर हैं। अल्लाह फरमाता है हम सबकी हड्डियाँ जमा कर लेंगे, इस पर हम कादिर हैं, और उसकी पोर पोर तक दुरुस्त कर देंगे। यानी ये जो पोर है उंगली का एक हिस्सा, ये तक अपनी असल शक्ल में अल्लाह ताला ले आएगा। कोई आदमी मिट्टी में मर खप जाए, या आग में जल जाए, या समंदर में गर्क हो जाए, कहीं भी हो, अल्लाह ताला हर एक को उठा देगा, सबकी हड्डियों को जमा कर देगा, सब पे गोश्त चढ़ा देगा और ज़िंदा खड़ा कर देगा। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है, बल्कि इंसान तो चाहता है कि आगे नाफरमानियाँ करता जाए, पूछता है कि क़यामत कब आएगी। बस जब क़यामत जब वो वक्त आएगा तो निगाह पथरा जाएगी और चांद बेनूर हो जाएगा। इसी तरह अल्लाह ताला ने इन आयात में इस बात को भी ज़िक्र किया है कि सूरज और चांद जमा कर दिए जाएंगे। उस दिन इंसान कहेगा आज भागने की जगह कहाँ है। यकूलुल इंसानु यौमइज़िन अय्नल मफ़र। इंसान कहेगा उस दिन कि आज भागने की जगह कहाँ है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उस दिन इंसान कहेगा कि आज भागने की जगह कहाँ है, नहीं नहीं
कोई पनाहगा नहीं, आज तो तेरे रब की तरफ ही पनाहगा है। आज के दिन अल्लाह की पनाहगा के अलावा कोई पनाहगा नहीं है, भाग कर कहाँ जाओगे। इसी तरह अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया, यौम यजमउकुम लियौमिल जमअ ज़ालिका यौमुत तगाबुन, सूरह तगाबुन की आयत है ये। जिस दिन तुम सबको वो जमा होने के दिन जमा करेगा, वही दिन है हार जीत का। तगाबुन यौमुत तगाबुन, हार जीत का दिन। इसी तरह अल्लाह ने फरमाया, यौम यकूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन, जिस दिन सब लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, इदश शम्सु कुव्विरत व इदन नुजूमुन कदरत व इदल जिबालु सुय्यिरत व इदल इशारु उत्तिलत व इदल वुहूशु हुशिरत व इदल बिहारु सुज्जिरत, जब सूरज लपेट दिया जाएगा और जब सितारे बेनूर हो जाएंगे और जब पहाड़ चलाए जाएंगे और जब 10 माह की हामला ऊँटनियाँ छोड़ दी जाएंगी, जब वहशी जानवर जमा किए जाएंगे और जब समंदर भड़काए जाएंगे। इसी तरह फरमाया, इदस समा उन्फतरत व इदल कवाकिब उन्तथरत व इदल बिहार फुज्जिरत व इदल कुबूर बुअसिरत अलिमत नफ्सुम मा कद्दमत व अख्खरत, जब आसमान फट जाएगा, जब सितारे झड़ जाएंगे, जब समंदर बह निकलेंगे और जब कब्र शक हो जाएगी और हर एक को उसके अच्छे बुरे का इल्म दे दिया जाएगा, जो कुछ आगे भेजा है उसे भी बताया जाएगा, जो कुछ पीछे छोड़कर गया है उसको भी बताया जाएगा। एक और जगह अल्लाह ताला ने फरमाया, यौमहुम बारिसून ला यख्फा अलल्लाहि मिनहुम शैई लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, उस दिन किसी का भी कोई मामला मख्फी नहीं रखा जाएगा। कयामत का दिन आएगा और किसी की कोई बात छुपाई नहीं रखी जाएगी और आवाज़ दी जाएगी, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज कौन है बादशाह, किसका इक्तदार है, किसकी हाकमियत है। सारे हाकिम जितने दुनिया में हैं सब के सब तो वहाँ खड़े होंगे कयामत के मैदान में। अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, कौन है आज मालिकुल मुल्क, कौन है बादशाह। फरमाया जाएगा, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, वो अल्लाह ताला जो अकेला है और कहार है, आज उसकी हुकूमत है। फरमाया, अल्यौम तुजज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत ला ज़ुल्मल यौम इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब, आज के दिन हर एक का बदला पूरा पूरा दिया जाएगा, जो कुछ उसने किया है सब कुछ उसे मिलेगा। ला ज़ुल्मल यौम, किसी पर कोई ज़ुल्म नहीं होगा, इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब, और बिला शुबा अल्लाह ताला बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। इसी तरह अल्लाह ताला ने क़यामत के मंज़र को ज़िक्र किया है, यौम यफ़िर्रुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी, क़यामत के दिन हर एक एक से भागेगा, बाप बेटे से, बेटा बाप से, बीवी शौहर से, शौहर बीवी से, सबको अपनी अपनी पड़ी होगी। मेरे भाइयों, इतना ख़तरनाक दिन है। उस दिन रुसवाई से बचने के लिए, उस दिन के नुकसान और खसारे से बचने के लिए अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी अता की है कि हम अपनी इस ज़िंदगी में अच्छे आमाल अंजाम दे लें, अल्लाह की फरमाबरदारी में इस ज़िंदगी को गुजार दें, ताकि कल क़यामत के आने वाले दिन किसी तरह की रुसवाई न हो। इमाम तिर्मिज़ी ने एक हदीस अपनी सुनन में ज़िक्र की है, बहुत अजीम हदीस है और हम सब के लिए इस हदीस में नसीहत है। अन अब्दुल्लाह इब्ने उमर अन इब्ने मसऊद अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला तज़ूलु क़दमा
ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس. قیامت کے دن جب بندہ اپنے رب کے قریب ہوگا, اس کے دربار میں حاضر ہوگا, تو ایک قدم بھی آگے نہیں چل پائے گا یہاں تک کہ پانچ سوال ہوں گے, ایک قدم بھی آگے نہیں چل پائے گا. پانچ سوال کون سے ہیں؟ عن عمرہ فیما افناہ. پہلا سوال ہے, ہم نے تمہیں زندگی عطا کی تھی, تمہیں عمر دی تھی, 20 سال, 25 سال, 30 سال, 60 سال, 100 سال, 80 سال, جو بھی جس کی عمر رہی, زندگی رہی, کہاں گزاری؟ پہلا سوال. کوئی شخص ایک قدم آگے نہیں بڑھ پائے گا قیامت کے دن. پہلا سوال ہو کہ عن عمرہ فیما افنا, جو عمر ہم نے تمہیں عطا کی تھی اس کو کہاں گزاری؟ وعن شبابہ فیما ابلا, ہم نے تمہیں جوانی عطا کی تھی, جوانی کہاں گزاری؟ پہلا سوال ہے ساری عمر کے لیے, جس میں ہوش سنبھالنے کے بعد سے اور موت تک کا وقت ہے, جوانی بھی آ گئی, ادھے عمر بھی آ گئی, بڑھاپا بھی آ گئی, ساری زندگی آ گئی. اب ایک خاص وقت کے لیے اللہ تعالیٰ سوال کرتا ہے جو ہر انسان کی زندگی میں آتا ہے کہ وعن شبابہ فیما ابلا, جوانی عطا کی تھی تمہیں کہاں گزاری؟ نوجوانوں غور کرو, سوچو جوانی کہاں گزر رہی, کون سے کاموں میں جوانی لگ رہی. جوان آدمی کی ہر چیز جوان ہوتی ہے, عقل و شعور, سمجھ, جسمانی قوت, سب چیزیں اس کی جوان ہوتی ہیں. تو وہ وقت جو جسمانی قوت کا ہے, ذہنی قوت کا ہے, عقل و شعور کا وقت ہے, اس وقت کو کہاں گزارا, کہاں ضائع کیا, کہاں کام میں لیا, کون سے اچھے کام کیے, کون سے برے کام کیے. ہر نوجوان کو اپنا جائزہ لینا چاہیے اور اپنے آپ کو ٹٹولنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ اس کی جوانی کن کاموں میں لگی ہوئی ہے, بربادی کے راستے پر ہے یا کامیابی کے راستے پر ہے. اس کے بعد تیسرا سوال بڑا اہم ہے, وَمَالِهِ مِنْ أَيْنَ اِكْتَسَبَهُ, مال کہاں سے کمایا, مال کمانے کے ذرائع کیا رہے تمہارے, کہاں کہاں سے مال بٹورا, کوٹھیاں بہت بنا لی, گاڑیاں بہت تھیں, زمینیں بھی بہت تھیں, مال و دولت بہت سارا چھوڑ کر آئے ہو, کہاں سے حاصل کیا؟ میرے بھائیو یہ بڑا اہم سوال ہے, ہم سب کو قیامت کے دن اس سوال کا جواب دینا ہے, اس کی تیاری یہی کریں, یہ تیاری کا وقت ہے. اللہ رب العالمین کا دین کتنا مہربان دین ہے, اللہ ہم پر کتنا مہربان ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے رحمت ہیں, ہمیں سوال بھی بتایا جا رہا ہے, جواب بھی بتایا جا رہا ہے. ہم دنیا میں امتحان کے کمرے میں جاتے ہیں, جو لوگ بھی تعلیمی مراحل سے گزرے ہیں یا تعلیم حاصل کر رہے ہیں, انہیں سال میں 2 امتحان تو دینے ہی پڑتے ہیں, اور مہینے میں بھی آج کل ٹیسٹ ہوتے ہیں اسکولوں میں, وہاں سوال بتائے نہیں جاتے, کورس کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں کہ انہی میں سے آئیں گے سوالات, لیکن معلوم نہیں ہوتا کون سا سوال آئے گا. یہاں اللہ تعالیٰ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سوال بھی بتا رہے ہیں, جواب بھی بتا رہے ہیں, کتنا آسان ہو گیا ہے. دنیا میں اگر پیپر آؤٹ ہوتا ہے تو اس کو سب لوگ برا سمجھتے ہیں اور یہ غیر قانونی کام ہے, اور جو آدمی اس میں شریک ہوتا ہے اسے گرفتار کیا جاتا ہے, سزا ملتی ہے کہ اس شخص نے پیپر آؤٹ کر دیا, پھر وہ پیپر کینسل کیا جاتا ہے, دوسرا بنتا ہے.
इम्तिहान भी कैंसिल हो जाता है। लेकिन अल्लाह ताला की मेहरबानी कि हम सब कुर्बान हो जाएं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत कि हमें सवाल भी बता रहे हैं, जवाब भी बता रहे हैं। फिर भी अगर कोई शख्स इन सवालों में फेल हो जाए तो बदकिस्मती ही कहा जाएगा, और क्या कहा जा सकता है। तो तीसरा सवाल है वह मालिही मिन अयन इक्तसबहु, और चौथा सवाल है वफीमा अनफकहु, कहाँ खर्च किया, माल कहाँ से लाए, क्या जरिया था और खर्च कहाँ किया, ये भी बताओ। रोब जमाने में, इलाके में, धाक जमाने में और नेतागिरी में, गुंडागर्दी में कहाँ खर्च किया, या गरीबों की मदद करने में, अपने अहल वयाल के जायज़ अखराजात में, सदका व खैरात में ज़कात भी दी पूरी कि नहीं, ये सब इस सवाल के अंदर शामिल है कि वफ़ीमा अनफ़क़हु, कहाँ खर्च किया, लाए कहाँ से और दिया कहाँ पर। तो दोनों का जवाब देना है। और पांचवा सवाल है वमा दा अमिला फीमा अलीमा, जो कुछ इल्म तुम्हें हासिल हुआ था उस पर कितना अमल किया। जो इल्म तुमने हासिल किया, इसमें उलमा भी हैं, इसमें गैर उलमा भी हैं जो जानकार हैं, हर जानकार इसमें शामिल है। एक मसला भी अगर मालूम है तो वो उस मसले का आलिम है, उसका जानकार है। और जानकारी के इल्म हासिल करने के ज़राए कई सारे हैं, मदरसों में जाकर, स्कूल में जाकर, यूनिवर्सिटीज़ में जाकर, जामियात में जाकर आदमी इल्म हासिल करता है, किताबें पढ़कर इल्म हासिल करता है, बाज़ो नसीहत उलमा से सुनता है तो वो भी इल्म हासिल करने का ज़रिया है, जुमे का खुतबा सुनता है, जो कुछ सुनता है, जितने मसाइल बयान होते हैं वो भी उसके इल्म में आते हैं। तो ये सब हुसूल इल्म के ज़राए हैं। अल्लाह फरमाता है जो कुछ तुम्हें इल्म हासिल हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कुछ इल्म हासिल हुआ उसे कितना अमल किया उस पर। सुनते तो बहुत थे, मसले बहुत जानते थे, साहब बहुत जानकार हैं, फलसा बड़े मसाइल जानते हैं, जिस महफिल में बैठते हैं साहब बस मसले ही मसले बयान करते रहते हैं, बड़ी जानकारी है उनकी, बड़ा वसे इल्म है उनका, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अमल कितना है, उन मसाइल की रोशनी में ज़िंदगी गुजर रही है या नहीं, ये मसला है कि जो कुछ इल्म हासिल किया उसके मुताबिक अमल है कि नहीं। अब कोई आदमी ये ना सोच ले कि भाई इस सवाल से जान छुड़ाने के लिए मैं तो इल्म हासिल ही नहीं करूँगा, मैं किसी से मसला नहीं पूछूँगा, बस जितना जान गया जान गया, अब पूछ लिया तो मुसीबत हो जाएगी, नहीं, ये शैतानी वसवसा होगा। अगर किसी के जहन में ये बात आती है तो ये शैतानी वसवसा है। इल्म हासिल कीजिए, जानिए दीन को और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजरे। तो ये पांच सवाल हैं जिन सवालों के जवाब दिए बगैर कोई आदमी ला तजूल कदमा इब्ने आदम, एक कदम आदम ने इब्ने आदम नहीं बढ़ पाएगा। मेरे भाइयों, इन पांचों सवालों की हम तैयारी करें। सवाल भी हमारे पास हैं, जवाब भी हमारे पास है, और क़यामत के दिन सात किस्म के ऐसे लोग होंगे जो अल्लाह के अर्श के साए में होंगे। जब क़यामत में अफरा तफरी होगी, एक दूसरे का हाल कोई नहीं पूछेगा, हत्ता के बाप बेटा बीवी शौहर सब एक दूसरे से भागेंगे, यार दोस्त भी काम नहीं आएंगे। अल्लाह ने फरमाया यौम ला युग़नी मौलन अम मौलन शैयम वला हुम युनसरून, उस दिन यानी क़यामत के दिन कोई दोस्त किसी दोस्त के काम नहीं आएगा, कोई किसी के काम नहीं आएगा। दुनिया में तो हमारी बड़ी दोस्तियां होती हैं ना, दोस्तों की मजलिस लगी है, एक दोस्त ने बहुत कीमती उम्दा सिगरेट निकाली,
मुँह से लगाएगी। साथी को भी हाँ भाई आप भी शौक फरमाएं, भाई मैं तो नहीं पीता। अरे एक आध जरा देख लो, थोड़ा बहुत तो ये होता है। तो उस वक्त तो बड़ी हमदर्दी होती है सिगरेट पिलाने के लिए। तो जो आपका दोस्त आपको सिगरेट पेश कर रहा है, यकीन मानिए वो आपका दोस्त नहीं है, वो आपका दुश्मन है। क्यों? क्या आपको गलत रास्ते पर ले जा रहा है। आपका सच्चा दोस्त वो है जो आपसे कहे सिगरेट मत पियो, जिना मत करो, जिनाकारी के अड्डों पे मत जाओ, ऐसे काम मत करो जिनके जरिए से जिनाकारी के दरवाजे खुलते हैं। जो आपका दोस्त आपको ये नसीहत करे वो आपका दोस्त है, और हकीकत में दोस्त है वो। और जो बुराई के रास्ते पर डाल दे, और आज तो मेरे भाइयों दोस्ती पैसे की रह गई। आपके पास जब तक पैसे हैं लोग आपके चारों तरफ घूमते रहेंगे, और जिस दिन आपकी हालत पतली हुई उसके बाद खड़े रहिए, अरे फला भी नहीं आया, अच्छा वो फला भी नहीं आया, फोन कर रहे हैं तो मालूम आ गया भाई मैं बिजी हूं मैं नहीं आ सकता। ये दौर है आज का, और आप सब इन हालात से मुझसे ज्यादा वाकिफ हैं। तो इसलिए ये नाकाम दोस्तियां मत कीजिए, और ऐसे लोगों के साथ मत बैठिए जो आपको बुराई की तरफ ले जाते हो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सात किस्म के लोग ऐसे हैं जिन्हें क़यामत के दिन अर्श का साया नसीब होगा जब कोई साया नहीं होगा। युज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लिही यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह। क़यामत के दिन जब कोई साया नहीं होगा, सूरज बिल्कुल नीचे आ जाएगा, खोपड़ियां खोल रही होंगी, उस दिन अर्श का साया जिन्हें नसीब होगा वो सात खुश नसीब लोग हैं। इमाम आदिल, वो शख्स, वो हुक्मरान जो आदिल है, इंसाफ पसंद है, अपनी रियाया के दरमियान इंसाफ करता है। फिर जवानी का जिक्र आ गया, वो शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, वो नौजवान जिसने अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में उसकी इताअत और फरमा बरदारी में गुजारी, उसे भी क़यामत के दिन अर्श का साया मिलेगा। वरजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन फिल मसाजिद, वो शख्स जिसका दिल मस्जिद में अटका रहता है, एक नमाज से फारिग हुआ है दूसरी का फिक्र है, दूसरी से फारिग हुआ है तीसरी का फिक्र है, मस्जिद की देखभाल भी करता है, मस्जिद की खिदमत भी करता है, मस्जिद के कामकाज में भी हाथ बटाता है, अपना वक्त देता है, पैसा खर्च करता है, वो सब इस तारीफ में शामिल है। वरजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन फिल मसाजिद, वो आदमी जिसका दिल मस्जिद में अटका रहता है। और चौथा वो शख्स है जिसे कोई हसीनो जमील औरत दावते बुराई दे, अपनी तरफ मायल करे। आज के नौजवानों का हाल क्या है, लड़कियों के पीछे भाग रहे हैं, और अपने से कोई लड़की अगर मायल हो तो बड़ी खुशकिस्मती आदमी अपनी समझता है, अरे मियां ओ हो फला ने तो आज मुझको ऐसा कर दिया, बस अब तो सब काम आसान हो गया। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स जिसे निहायत हसीनो जमील औरत अपनी तरफ दावत दे और वो ये कहे इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ, मैं बुराई की तरफ नहीं जाऊँगा, मुझे तेरा बुलावा मंजूर नहीं है, इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो शख्स जिसने अल्लाह ताला के रास्ते में कुछ खर्च किया और इतने खुफिया और छुपा कर खर्च किया कि दाहिने हाथ से दिया और बाएं को मालूम नहीं, यानी सीधे हाथ से दिया उसके अपने ही उल्टे हाथ को मालूम नहीं कि क्या दिया। आज तो लोग इसका भी ऐलान करते हैं, फख्र करते हैं, इश्तिहार लगवा देते हैं कि फलां साहब ने इतने लाख रुपए फलां जगह दिए, इतने हज़ार फलां जगह दिए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो आदमी
जितने जिसने इतने खामोशी से अल्लाह के रास्ते में खर्च किया कि सीधे हाथ से दे रहा है तो उसके अपने उल्टे हाथ को मालूम ना। और आखिरी और पांचवा वो शख्स है जो अकेले में वरजुलन ज़कर अल्लाह खालियन फफादत आईना, वो शख्स जो अकेले में अल्लाह को याद करे, अल्लाह का जिक्र करे और अल्लाह के खौफ से उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाए। रात को अपने घर में आप बेदार हों, अकेले हैं, सब बच्चे सो रहे हैं, उस वक्त अल्लाह ताला को याद कर रहे हैं, जिक्र रोजगार में मशगूल हैं, तहज्जुद पढ़ रहे हैं और अल्लाह के खौफ से आंखों से पानी बह रहा है, तो फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने कि ये शख्स भी क़यामत के दिन अर्श के साए में होगा। अल्लाह ताला हम सबको इन खुश नसीब लोगों में शामिल फरमाए और क़यामत की मंजिल को, कब्र की मंजिल को हम सब के लिए आसान फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ़ारा।